हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। जो कि आज हम बताने जा रहे हैं, ये हीरो स्प्लेंडर है 20 मॉडल है गाइस। ये जैसे कि इसकी इंजन की आवाज़ है जो गाइस वो की बहुत ख़राब आ रही है। तो जैसे कि मैं आपको इंजन की आवाज़ साउंड चेक करवाएंगे। स्टार्ट कर दी बाइक। ये स्टार्ट करने के बाद देखो गाइस कितनी जोर आ रही है। इसके टैबलेट चेक करेंगे पहले। इसके टैबलेट पर खोलने हैं और टॉप प्लेट टैबलेट पर खोल लेंगे पहले दोनों। ये फर्स्ट खोल लिया हमने ऊपरला, तो ये हम नीचे ला भी खोल लेंगे टैबलेट कवर। जैसे कि हमने टैबलेट कवर खोल लिया तो हम इसको टॉप पे मिलाएंगे। तो गाइस हमने टैबलेट इसका टॉप मिला लिया है। टॉप मिलाने के बाद में इसके टैबलेट देख रहे हो आप कितने लूज है, ऊपरला भी। तो गाइस ये देखो नीचे टैबलेट है, ये भी लूज है। आपको साउंड आ रही होगी इसकी। तो हम इसके टैबलेट करेंगे पहले गाइस। हमने इसका टैबलेट कर लिया है अब अपने ऊपर ले और निचले। तो इसकी गाइस हम टॉप प्लेट लगाएंगे। तो चलो गाइस हम इसकी टॉप प्लेट लगाते हैं। पहले टैबलेट कर लिया, अपनी टॉप प्लेट लगा दिया। तो गाइस हम बाइक को स्टार्ट करेंगे। तो गाइस इसकी साइलेंट साउंड हो गई है।